एबे पाणीपाग विभाग पक्षर आसला गोटे बड़ खबर जहाँकि उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न उत्तर ओडिशा पश्चिमबंग ठारू लघुचाप सृष्टि होइछि। एहा सहित जड़ित घूर्णिबलय समुद्र ठारू 7.6 किलोमीटर जाए व्यापी। यह आगामी 2 दिन मध्य उत्तर ओडिशा और गांगे पश्चिमबंग दे उत्तर पश्चिम दिग को गति करने संभावना रही। तेबे आसतु कौन रही संपूर्ण खबर उपर नजर पकाइबा, से भिडियोटी को लास्ट पर्यंत देखु। चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करने को भूलिए नहीं। तो आगामी 3 दिन पर्यंत अत्यधिक प्रबल प्रबल अति प्रबल और प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि पुरी रे वर्षा जारी रहितला बेले मेघुआ पाग सह 2 दिन जाए प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। यह सह आगामी 3 घंटा मध्य उपकूल ओडिशार मयूरभंज और भद्रक जिला को बिजुली घड़घड़ी वर्षा नहीं चेतावनी सह सतर्क सूचना जारी रही। आगामी 24 घंटा मध्य सारा ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा बेले अनुगुल, बौद्ध, सोनपुर, संबलपुर और देवगढ़ रे भीषण वर्षा हेबा सह रेड वार्निंग मध्य जारी करा जायछि। सेहीपरि कोरापुट, नवरंगपुर, कंधमाल, रायगढ़, कलाहांडी, बलांगीर, गजपति, कंधमाल, नयागढ़, खोर्धा, बरगढ़, मयूरभंज और केन्दुझर जिले में प्रबल और अति प्रबल वर्षा नहीं आरएस वार्निंग मध्य एसबु जिला को जारी करा जायछि। एहा सह अन्यान्य जिला को प्रबल वर्षा को नहीं येलो वार्निंग जारी करा जायछि। ठीक सेहीपरि शनिवार लागि मध्य नुआपड़ा, बलांगीर, सोनपुर, बरगढ़, संबलपुर, झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ में प्रबल और अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग मध्य जारी करा जायछि। सेहीपरि कलाहांडी, कंधमाल, बौद्ध, अनुगुल, देवगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, नयागढ़, खोर्धा, कटक, बालेश्वर, बौद्ध और बरगढ़ भरी 18 जिले में प्रबल वर्षा नहीं मध्य येलो वार्निंग जारी होइछि। सेहीपरि आसंता 21 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षार लहरी जारी रहिबो बोली विभाग पक्षर स्पष्ट करा जायछि। ओडिशा उपकूल मेघुआ पाग सह 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगरे पवन सर्वाधिक 60 किलोमीटर बहिबार मध्य संभावना थिबा बेले समुद्र अशांत रहिबो। तेणु आसंता 21 तारिख पर्यंत मत्स्यजीवी को समुद्र मध्य जावाक बारण करा जायछि। 24 घंटे 13टी जिले में अति प्रबलर संभावना वर्षा रही खबर मिलुछि।